नमस्ते साथियों, प्रणाम। और आज शाम को अचानक आंधी तूफ़ान के बाद कुछ इस तरह का नज़ारा रहा। रात को हल्की बूंदाबांदी, तेज़ हवाएं, जिससे मौसम में कुछ परिवर्तन आया और टेम्परेचर अब काफ़ी नीचे चला गया है। मौसम बहुत सुहावना हो गया, ठंडा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।